नमस्कार दोस्तों, हैप्पी हैंड एंड हेवन में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कूलिंग पैड्स के बारे में। तो हमारा जो शेड है, ईसी शेड है, उसमें हमारे 3 कूलिंग पैड्स हैं। एक ये जो साइड की जो कूलिंग पैड है ये है लगभग 60 फीट की, और इसके जो साइड में है वो भी 60 फीट की है। और जस्ट मेरे पीछे जो देखेंगे आप वो है 60 टू 80 फीट्स के आसपास है। तो ये क्लाइमेक्स को चेंज करने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि फार्म में हम इसमें क्लाइमेक्स हम 10 डिग्री के आसपास का टेम्परेचर हम इसमें बना सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।